अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स। तो क्या आप भी अपने फ़ोन को एक कूल लुक देना चाहते हैं? कूल लुक देना मतलब एक अच्छा सा वॉलपेपर, रिंगटोन, नोटिफिकेशन टोन, आइकॉन पैक्स और विजेट्स को यूज़ करना होगा। तो मैं आपके लिए एक ऐसा ऐप लाया हूँ जो आपको यह सब कुछ दे देगा। तो इस ऐप का नाम है जेज, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डायरेक्टली दे दिया है। डाउनलोड कर लीजिए वहाँ से। चलिए ओपन कर लेते हैं इस ऐप को। तो चलिए पहले वॉलपेपर्स को देख लेते हैं। आपको इसमें एक बड़ी लाइब्रेरी मिल जाएगी वॉलपेपर्स। तो इसमें बहुत सारे हैं जो कि रोज़ नए नए वॉलपेपर्स ये तो अपलोड करता ही है। वो भी सभी वॉलपेपर्स फुल HD में आपको मिल जाते हैं। फुल HD में वॉलपेपर्स मिल ही जाते हैं आपको। यहाँ से आप इन्हें डाउनलोड भी कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, अपनी गैलरी में सेट कर सकते हैं। यहीं से वॉलपेपर को आप इसी कैटेगरी के कुछ वॉलपेपर्स को यहीं से देख भी सकते हैं। तो यहाँ से आप लाइव वॉलपेपर्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं रिंगटोन्स की तरफ। इसमें आपको मूवीज़ के रिंगटोन्स भी मिल जाते हैं, सॉन्ग्स के, और बहुत सारे नए नए फ़ोन्स के लॉन्चेस के नए नए रिंगटोन्स भी मिल जाते हैं। जो भी आपको पसंद आए वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसलिए आपको सुन लेते हैं। वैसे कोई भी रिंगटोन को यहाँ से लिसन करके डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे आप यहाँ से कोई भी रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं नोटिफिकेशन टोन्स की तरफ। यहाँ से आप नोटिफिकेशन टोन्स ही नहीं, यहाँ से आप साउंड इफेक्ट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे साउंड इफेक्ट्स कहें तो आपको दिखा दूँ मैं। जैसे ये भी एक साउंड इफेक्ट ही था, ये भी साउंड इफेक्ट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं गूगल पिक्सल का नोटिफिकेशन टोन है। ऐसे आप नोटिफिकेशन टोन्स डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं गेम्स की तरफ। इसमें आपको कुछ गेम्स भी मिल जाएंगे। इसमें वही गेम्स आपको मिलेंगे जो हाईली रेटेड होते हैं स्टोर पे। इसमें ये प्ले स्टोर नहीं है गाइस, ऐप स्टोर भी नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं आइकॉन पैक्स की तरफ। इसमें बहुत सारे आइकॉन पैक्स मिल जाएंगे जिन्हें सिर्फ यहाँ से आप डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं अपने फ़ोन में। आप आइकॉन पैक्स को यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आइकॉन पैक्स भी बहुत अच्छे मिल जाते हैं आपको यहाँ से। चलिए आगे बढ़ते हैं विजेट्स की तरफ। आपने जैसे मेरी स्क्रीन पे देखा था पहले मैंने ये वाला विजेट यूज़ किया था। तो आप यहाँ से विजेट्स को यूज़ कर सकते हैं। विजेट को सेट करना मतलब कुछ भी नहीं है, सिर्फ आपको कोई विजेट को चूज़ करना होगा। जैसे आप देख सकते हैं बहुत सारे विजेट्स आपको मिल रहे हैं यहाँ पे। मुझे सील ऑफ अप्रूवल अच्छा लगा, तो यहाँ से डाउनलोड करना होगा। ये अपडेट हो जाएगा। देखिए अपडेट हो गया है। अगर आप सेट करना चाहते हैं विजेट को तो लॉन्ग प्रेस कीजिए अपनी स्क्रीन पे, विजेट सेक्शन में जाइए। तो अगर आप इनमें आ जाएंगे इनमें आपको विजेट क्लॉक वाला विजेट मिल जाएगा। विजेट को सेट कर लेंगे तो जो क्या विजेट आपने सेट किया था वो सेट हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। मैं इनके आफ्टरमाथ